प्रबल बसिब भयंकर लघुचाप। वर्तमान पाणीपाग सूचना अनुसार बंगोपसागर में आज घूर्णिबलय सृष्टि हेब। शनिवार यह लघुचाप रूप नेब। यह अधिक घनीभूत हो पारे। लघुचाप प्रभाव में 1 तारिख 2 तारिख 3 तारिख राज्य में निर्धूम वर्षा हो पारे। पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान कर मौसुमी फेरिबा समय हेलानी तथापि 3 जिले में नियंत्रणीय वर्षा। भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार 1 तारिख 2 तारिख और 3 तारिख में राज्य में विस्तृत अंचल भल वर्षा हेब। काली ठारू राज्य में वर्षा आरंभ हो सारी। 29 रे किछि स्थान में प्रबल वर्षा हो पारे। तापर मध्य भल वर्षा हेब। 1 तारिख में 7 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा। से जिला गुड़िक है बलांगीर, संबलपुर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। किछि स्थान में 70 ରୁ 200 मिमी जाए वर्षा संभावना अच्छी। आम चैनल आगक नुआ नुआ पाणीपाग अपडेट जानापी चैनल को सब्सक्राइब करें।